Everyone, in previous lecture we discussed about the properties of assets, and today we will discussing about the what do all assets have in common. तो basically अगर हम बात करें, कल हमने discuss किया था कि asset की जो properties हैं वो क्या होती हैं. हमने two lectures में इस पूरे concept को समझा, phenomena को explain किया. आज हम start करेंगे एक new topic. That is, what do all assets have in common? कि हमारे पास जितने भी assets हैं, उन सब के अंदर ऐसा क्या है जो common है? Because अगर हमने उनको एक category में categorize किया है कि they are assets, that means उनके अंदर बहुत सारी properties जो हैं वो similar होंगी, जो properties कल हम discuss कर चुके हैं. लेकिन आज हम discuss करेंगे कि जितने भी हमारे पास assets हैं, उन सब में एक कॉमन चीज जो है, एक कॉमन कॉन्सेप्ट है, वो क्या है. सो लेट्स स्टार्ट. मैं यहां पे सबसे पहले कुछ पर्टिकुलर एसिड्स के एग्जांपल्स कंसीडर करूंगी. सबसे पहले मैंने एग्जांपल कंसीडर किया, दैट इज हाइड्रोक्लोरिक एसिड. हाइड्रोक्लोरिक एसिड इन एक्वस फॉर्म, दैट मींस हाइड्रोक्लोरिक एसिड का एक सॉल्यूशन लिया. ये जब रिएक्ट करेगा, एक एक्वस सॉल्यूशन जो है हाइड्रोक्लोरिक एसिड का, वो कौन-कौन से आयंस में डिसोसिएट होगा? H पॉजिटिव एंड Cl negative, right? हमने previous lecture में already discuss किया है कि when any concentrated acid react with water, that dissociate into ions. Clear? Second example मैंने consider किया, sulfuric acid, H2SO4. H2SO4 का मैंने aqueous solution form किया, that means कौन-कौन से ions produce होंगे? H positive ion and SO4 ions, that means sulfate ions. Similarly, मैंने third example consider किया, that is nitric acid, HNO3. अगर इसके aqueous solutions की बात करें, तो ये कौन-कौन से ions में dissociate हुआ? That is H positive and NO3 negative, hydrogen ion and nitrate ion. तो basically, अगर इन तीनों examples को हम consider करें, अगर इन तीनों examples को देखें, तो यहाँ पे ऐसी क्या एक common चीज आपको दिखाई देती है, जो इन तीनों reactions में common है? So, that is hydrogen ion. अगर hydrochloric acid की बात करें, इसके अंदर भी hydrogen ion present है. Sulfuric acid की बात करें, यहाँ पे भी hydrogen ion present है. Nitric acid की बात करें, यहाँ पे भी hydrogen ion present है. So, basically, अगर मैं बात करूँ, what is common in all acids? A common thing in all acids is that they produce hydrogen ions, that is H positive, when dissolve in water. जब भी आप किसी acid को water के अंदर dissolve करते हो, तो वहाँ पे हमारे पास hydrogen ion present होते हैं. और ये जो production of hydrogen ion है, ये जितने भी acids हैं, उन सब के अंदर perform होती है. सब के अंदर hydrogen ion produce होते हैं. Clear? अब अगर हम बात करें कि ये hydrochloric acid का एक aqueous solution था, जब इसने react किया तो इसने produce किया H positive and Cl negative ion. ये जो hydrogen ion और chlorine ions हैं, इनके लिए एक जो important चीज है जो हमें ध्यान में रखना है, that is hydrogen ion do not exist as H positive ions in solution. They attach themselves to the water molecule to form hydronium ions. और hydronium ions क्या है हमारे पास? H3O positive. यहाँ पे देखिए, आप इस reaction को देखिए, यहाँ पे हमारे पास था HCl. HCl को हमने water के अंदर dissolve किया, right? तभी उसका हमारे पास क्या आया? Aqueous solution, right? जब HCl का एक aqueous solution prepare हुआ, HCl dissociate into H positive and Cl negative. Clear? इस step के बाद, ये जो हमारे पास hydrogen ions हैं, these hydrogen ions cannot survive alone. ये hydrogen ion क्या करते हैं? H2O के साथ combine करते हैं. So, जब ये hydrogen ion H2O के साथ combine करते हैं, तो वो एक new species बनाते हैं, that is H3O positive ion. And these H3O positive ions are known as hydronium ions. तो अगर हमसे ये पूछा जाए कि what is common in all acids, तो हम ये भी बोल सकते हैं कि hydrogen ion is common in all acids.
लेकिन उसके साथ साथ हम ये भी बोल सकते हैं हाइड्रोनियम आयन कॉमन इन ऑल एसिड्स. क्लियर? सो दिस इज अबाउट व्हाट इज कॉमन इन ऑल एसिड्स. अब हमारे पास एक छोटा सा यहाँ पे आप सबके माइंड में क्वेश्चन हो सकता है आया हो कि जितने भी हमारे पास कंपाउंड हैं जिनके अंदर हाइड्रोजन प्रेजेंट है, दैट मीन्स अगर उनको वाटर में डिजोल्व करेंगे तो क्या हम उन सबको एज अ एसिड कंसीडर कर सकते हैं? नो, ये कोई कंपल्शन नहीं है कि किसी भी कंपाउंड के अंदर अगर हाइड्रोजन आयन प्रेजेंट है तो वो हाइड्रोजन आयन प्रोड्यूस करेंगे ही करेंगे. लेट अस कंसीडर वन एग्जांपल. मैं एक एग्जांपल कंसीडर करती हूं यहां पे ग्लूकोज का. व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ ग्लूकोज? दैट इज C6H12O6. क्लियर? दिस इज ग्लूकोज. मैंने क्या किया, ग्लूकोज को किसके अंदर डिसॉल्व किया? वाटर के अंदर डिसॉल्व किया. क्लियर? एज अ रिजल्ट मेरे पास जो एक रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट आएगा C6H12O6 एक्वस. क्लियर? जब हम अगर बात करते हैं ग्लूकोज की, ग्लूकोज के अंदर कार्बन प्रेजेंट है, हाइड्रोजन प्रेजेंट है, ऑक्सीजन प्रेजेंट है. जब हम इसको वाटर के अंदर डिसॉल्व करेंगे तो ये आयंस प्रोड्यूस नहीं करेगा एंड दैट्स व्हाई ग्लूकोज इज नॉट कंसीडर्ड एज एन एसिड. क्लियर? सो ये कोई कंपल्शन नहीं है कि जितने भी कंपाउंड हैं अगर उनके अंदर हाइड्रोजन आयन प्रेजेंट है तो वो सारे के सारे एसिड ही होंगे और वाटर के साथ रिएक्ट करके हाइड्रोजन आयन प्रोड्यूस करेंगे ही करेंगे. नो, इफ एनी स्पीशी डिसॉल्व इन वाटर एंड प्रोड्यूस हाइड्रोजन आयन, ओनली दैट स्पीशी कंसीडर्ड एज अ एसिड. क्लियर? हेलो एवरीवन, इन प्रीवियस लेक्चर्स वी डिस्कस्ड अबाउट द एसिड्स इन डिटेल. Today we discussed about the bases. So let's start. Bases. What are bases? जिस तरह से हमने acids को detail में discuss किया था, same हम उसी तरह से bases को भी detail में discuss करने वाले हैं. So what are bases? अगर हम acids की बात करें, acids में हमने discuss किया था which are sour in taste, जो taste में खट्टे होते हैं. अगर हम बात करते हैं बेसिस की, बेसिस आर दोज केमिकल सब्सटेंसेस विच हैव अ बिटर टेस्ट. बेसिस ऐसे केमिकल सब्सटेंसेस होते हैं जो बिटर इन टेस्ट होते हैं, टेस्ट में कड़वे होते हैं. सेकेंडली वी कैन से दैट बेसिस आर दोज सब्सटेंसेस विच आर सोपी इन टच, जो टच करने में बहुत ही सोपी फील होते हैं, स्लिपरी फील होते हैं, दे आर नोन एज बेसिस. तो बेसिस की जो एक जनरल डेफिनेशन है उस डेफिनेशन के अंदर हम बोलेंगे बेसिस आर दोज केमिकल सब्सटेंसेस विच हैव अ बिटर टेस्ट. क्लियर? एंड सेकेंडली वी कैन से दैट बेसिस आर दोज केमिकल सब्सटेंसेस विच आर स्लिपरी और सोपी इन टच. क्लियर? सो बेसिस आर द केमिकल अपोजिट ऑफ एसिड्स. जो हमारे पास बेसिस होते हैं वो एसिड्स के जस्ट अपोजिट होते हैं केमिकली. जो प्रॉपर्टीज एसिड शो करते हैं, बेसिस उनके जस्ट अपोजिट जो है वो कैरेक्टरिस्टिक शो करते हैं. क्लियर? सेकेंडली, देयर इज अ लार्ज रेंज ऑफ बेसिस. हमारे पास बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट वेराइटीज के बेसिस हैं, बट सम बेसिस आर वॉटर सॉल्यूबल. कुछ हमारे पास बेसिस ऐसे हैं जो वॉटर सॉल्यूबल हैं. मोस्ट ऑफ द बेसिस डू नॉट डिजोल्व इन वॉटर, बट सम बेसिस डिजोल्व इन वॉटर. बहुत सारे बेसिस जो हैं वो वॉटर में डिजोल्व नहीं होते. ऑलमोस्ट 80% बेसिस डू नॉट डिजोल्व इन वॉटर, बट 20% बेसिस डिजोल्व इन वॉटर. सो सच बेसिस विच आर वॉटर सॉल्यूबल, उनके लिए एक हमारे पास स्पेसिफिक टर्म है एंड दे आर नोन एज एल्कलीज. सो अगर आपके पास कहीं पे भी आपको ये वर्ड दिखाई देता है एल्कलीज, दैट मींस द बेसिस विच आर वाटर सॉल्यूबल. सो एग्जांपल ऑफ एल्कलीज, दे आर पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, अमोनियम
hydroxide. So such bases which are soluble in water, they are known as alkalis. Clear? The soluble bases are much more useful than insoluble bases, because most of the chemical reaction take place only in aqueous solution. So in this class, we will study only the water soluble bases. So when we talk about a base in these all discussions, it will actually mean a water soluble base or alkali. So whether we call it a base or an alkali, it will mean the same thing. अगर हम बात करें कि बेसिस हैं या अगर हम उन बेसिस के प्लेस पे हम एल्कलीज भी डिस्कस करें तो बोथ आर सेम. सो बेसिकली वी कैन से दैट इन दिस चैप्टर, इन दिस क्लास, फॉर इन दिस क्लास ओनली, हम यहाँ पे सिर्फ वही वाले ऐसे डिस्कस करने वाले हैं जो वाटर सॉल्युबल हैं, वही वाले बेसिस डिस्कस करेंगे जो वाटर सॉल्युबल हैं. चलिए अब हम बात करते हैं, जिस तरह से हमने डिस्कस किया था इन एसिड्स, what is common in all acids. So same उसी तरह से अगर हम बात करें, what do all the bases have in common, जितने भी bases हैं उन सब में क्या common है. So इसके लिए हम कुछ example consider करते हैं. First example is NaOH, sodium hydroxide. जब हम sodium hydroxide को water के साथ mix करते हैं तो ये dissociate होगा Na positive and OH negative. Same अगर हम पोटेशियम हाइड्रोक्साइड की बात करें, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को हम अगर वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं, योर रिजल्ट इज के पॉजिटिव एंड ओएच नेगेटिव. सो बाय दीज टू एग्जांपल्स, इन दोनों एग्जांपल्स को देख के ऐसा क्या है जो दोनों में कॉमन दिखाई देता है, व्हाट इज कॉमन इन दीज टू रिएक्शंस, कॉमन इज ओएच नेगेटिव आयन. सो व्हाट इज कॉमन इन ऑल बेसिस, दैट इज OH negative ion. And OH negative ion, the name of OH negative ion is hydroxide ion. A base is a substance which dissolved in water to produce hydroxide ion. So basically what is common in all bases, that is hydroxide ion. Clear? After that, we come on the next topic. Name of the topic is types of बेसिस. हमारे पास जो बेसिस हैं वो कितने टाइप्स के होते हैं. अगर हम बात करें टाइप्स ऑफ बेसिस की, देयर आर टू टाइप्स ऑफ बेसिस. फर्स्ट इज स्ट्रॉन्ग बेस एंड सेकंड इज वीक बेस. व्हाट आर स्ट्रॉन्ग बेसिस? अ बेस व्हिच कंप्लीटली आयोनाइजेस इन वाटर एंड प्रोड्यूस अ लार्ज अमाउंट ऑफ ओएच नेगेटिव आयंस is called strong base. ऐसे bases जो water में completely ionize हो जाते हैं, completely dissociate हो जाते हैं, they are known as strong base. Clear? For example, NaOH, the aqueous solution of NaOH produce Na positive and OH negative. आपके पास यहाँ पे Na था, वो dissociate हो गया, OH ion जो है आपका वो dissociate हो गया. Clear? Same applied for KOH, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड. पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का जो एक्वस सॉल्यूशन है, दैट डिसोसिएट इनटू के पॉजिटिव एंड ओएच नेगेटिव. सो बेसिकली हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन कंप्लीटली डिसोसिएटेड फ्रॉम द मेटल. इन दिस केस सेम ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन कंप्लीटली डिसोसिएटेड फ्रॉम द मेटल आयन. सो वी कैन से दैट These are completely ionizes in water. ये दोनों जो हैं वो completely water soluble हैं, लेकिन उसके साथ साथ ये completely ionize होके ions produce करते हैं. So such bases which are completely ionizes in water, they are known as strong base. Clear? After that, the second term, that is weak base. A base which is partially ionized in water and produce small amount of OH negative ions. What is the name of OH negative ion? That is hydroxide ions. Is called weak bases. तो ऐसे bases जो water में partially ionized होते हैं, जो hydrogen और oxygen है वो completely dissociate नहीं होता, they are known as weak bases. Example, अमोनियम हाइड्रोक्साइड.
If we're discussing about the ammonium hydroxide, we make a solution of ammonium hydroxide. ये dissociate हो जाएगा ions में and ions are NH4 positive and OH negative. So अगर हम यहाँ पे ध्यान से देखें तो हमारे पास जो NH4 positive है यहाँ पे क्या present है? Hydrogen. That means hydrogen ion cannot dissociate completely. वो completely बाहर नहीं निकला. That's why क्या हुआ? ये partially ionized है. So such bases which are partially ionized in water and produce small amount of OH negative ions. Simple सा phenomena है कि अगर dissociate partially होगा तो बहुत ज़्यादा ions produce नहीं कर पाएगा. They produce small amount of OH negative ions. Clear? They are known as weak bases. One more thing. Strong bases are represented by single-headed arrow. Same as in acids. Acid में भी हमने discuss किया था. Same उसी तरह से जो strong bases हैं, उनको हम single-headed arrow से represent करते हैं. And single-headed arrow shows that once it dissociate into ions, it cannot be reformed. अगर एक बार ions में dissociate हो गया, दोबारा से ये form नहीं हो सकता. But in the case of weak bases, they are represented by double-headed arrow. उनको हम double-headed arrow से represent करते हैं. Why? Because after some time, after a particular interval of time, these are reformed. ये वापस से उसी form में चले जाएंगे. अगर यहाँ पे NH4 OH negative ion dissociate हुए, ये ion और ये ion dissociate हुआ, एक particular time के बाद जब आपकी conditions को हम reverse करेंगे, तो ये वापस से किसमें convert हो जाएंगे? NH4 OH. Clear? So strong bases are represented by single headed arrow and weak bases are represented by double headed arrow. Clear? So this is about the type of bases.